चुतिया बनाने के लिए हम चुतिया बना रहे हैं आप। मतलब चोरी करने के लिए ये है। ये छोड़ के जाओ, ये भी लो। आप इसको छोड़िए, नहीं छोड़ेंगे। कितना आइटम दीजिए सर? अरे देखिए कितना तू घर रूम भर दे, क्या बिल नहीं मिलेगा इसका सर बिल नहीं मिलता। 80 वाला बिल मिल जाएगा सर। क्यों नहीं मिलता? आप पता करिए, मुझे सफेद चाहिए। हाँ? इसका सर बिल किस लिए नहीं घूम रहे इधर? कमरा के अंदर क्यों घूम रहा है? क्या किस लिए? अरे अलाउ है सर, घूमूंगा अलाउ एसी है? में। बिल क्यों अलाउ नहीं इसका है? सर बिल नहीं मिलेगा। बिल 80 वाला बिल मिलेगा सर। नहीं ये 80 वाला इसका चाहिए। क्यों नहीं मिलेगा बिल? स्पेशल थाली जब आप लोग दे रहे हैं तो उसका तो बिल होना इसका चाहिए। सर बिल नहीं होता सर। क्यों नहीं होता है? नहीं इसका नहीं, 80 वाला बिल मिल जाएगा। नहीं ये स्पेशल क्यों भी है? चॉइस पैसेंजर बोलता है हमें बढ़िया चाहिए, स्पेशल चाहिए खाना। ठीक है। इसका चॉइस दे रहे हैं आप। तो चॉइस का ये तो कोई चॉइस नहीं दे रहे। ये तो मतलब ये भैया तो कोई बोला नहीं। आपको कुछ बोला था मैं? क्या बोला? प्लेट बोला था मैं, खाना मिलेगा बोला। हाँ, बोला चावल ले आ रहा 2 आप चावल दिए खाना वाला? चावल बोला था। और कुछ स्पेशल बोला था मैं। आप खाना अरे वो मिल जाएगा सब, जो बताइए वो मिल जाएगा आपको। अभी कुछ ये स्पेशल तो बिल देगा ना, बिल। इसका सर नहीं बिल मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? जब खाना दे जब रहे खा हैं तो रहे उसका हैं तो तो बिल बिल होना क्यों नहीं चाहिए। मिलेगा? इसका सर बिल नहीं मिलेगा, इसको बिल नहीं देंगे अपन। 80 वाला बिल मिल जाएगा सर। क्यों नहीं मिलेगा इसका बिल? मतलब 80 वाला होता है ऑफिशियल और ये वो हाँ। खुद से बना आप के चॉइस देते हैं। पैसेंजर बोलता है हमें अच्छा चाहिए, हर चीज चाहिए। कोई तो बोलता जी, नहीं। कौन- कौन बोला है? कौन स्पेशल में बोला? बोला था मैं। हाँ स्पेशल थाली होता है 150 पैसा है। ये स्पेशल कुछ बोला तो कौन बनाने के लिए बोले स्पेशल खाना? आपको 80 कौन बोला? नहीं कौन बोला? आप एक थाली बोला खाना। कौन बोला स्पेशल? उंगली मत उठाना। हाँ। उंगली उठाया अपन मारूंगा खींच के। कौन बोला स्पेशल प्लेट बनाने के लिए? स्पेशल खाना बनाने के लिए कौन बोला था? कौन बोला? प्लेट बनाने के लिए कौन बोला? अच्छा जो जिसका ऑर्डर बिल नहीं है तो हाँ। उसको बोला कौन उसको? आप बोला एक थाली, आप ही बोला। मैं बोले हाँ, प्लेट ले आना, चावल भर ले आना। जाना है क्या? अब आपको दे दिया एक प्लेट खाना। हाँ, दिए। एक मिनट रुके 2 मिनट रुके, 2 मिनट रुको। स्पेशल में एक मिनट नहीं है। स्पेशल में क्या है, उसमें क्या है देखिए देखिए। सर, आप देखिए खोल के देखिए। आप खोलिए, आप खोलिए। ये आपको पूछा गया था कि ये भेज थाली कितने में है? आपने बोला 150 में हाँ, है। but आपने तो बोला नहीं थे कि सर ये स्पेशल है, हाँ। ये स्पेशल नहीं है, ये स्पेशल वाला है 150, नॉर्मल में 80। आप बोले जो पूछता है जो मांगता है। ये भैया ने मांगा था, हाँ ये बोला था स्पेशल देने के लिए आपको। साहब 80 वाला मांगता है, 80 वाला देते हैं। कैसे पता चलेगा क्या है? यानी आप ये तो आप खुद से बना के लेके आए हैं। ये तो हर किसी मतलब ट्रेन में तो हर बंदे को यही थाली मिल रहा है। प्लेट देता है किसी को? ये किसी को अभी तक किसी को जो मांगता है, वो देते कौन हैं। मांगेगा? कौन मांगेगा? आपको कौन बोलेगा कि भाई थाली कितने में? आप बिल मांग रहे हैं सर, बिल का अलग बात है। कोई आपको बोलेगा कि भाई कोई- अंडा थाली कितने में है, वेज थाली कितने में, चिकन थाली। आप बोलेंगे ये इतना रुपए है, तो वो लेगा उस हिसाब से। इसने जो भी हो, भैया ने अंडा थाली बिल दिया, बिल का छोड़िए। इससे आप आप बिल दे दिया। नहीं ये थाली सबको दे रहे थे 150 किसी को में। दिया अभी तक? ये थाली किसी को दिया था आपने? ये तो गलत प्लेट है। चलता है। हाँ? ट्रेन में जो ये तो खाना पूरा खिलाते हैं, ट्रेन सब ट्रेन में में। चलता है। आप लोग यहाँ से खाना लिए थे क्या? अंडा से लिए। हाँ। जो भी मांगते हैं आप तो ये सबको तो ये थाली दे रहे थे। किस कोई मांगा है आप? इसको सबको दिए, जी वाला दिया। हाँ तो हाँ? कोई आपको बोला था स्पेशल थाली दो? सब तो बोले भेज थाली दो, अंडा थाली दो, ऐसे बोला है। नहीं आपको जी 80 कोई बिल मांगता है, 80 वाला देता है। क्यों? वो मतलब चोरी करने के लिए ये है। कि और हम जब क्या चोरी 10% कमीशन काम करते हैं सर जी, अपना काम नहीं सर, कमीशन काम तो करते कमीशन नहीं है। आप बताइए। आप कैंटीन मैनेजर को भेज दीजिए। कैंटीन मैनेजर बुला ले आओ। हैं? जाओ, कैंटीन मैनेजर को बुला ले आओ। नहीं कैंटीन मैनेजर जो है ना, ये हर बुला बंदे ले को आओ। ये थाली दे रहे हो। जब भी बिल मंगाए तभी वो जाओ। एक तो तुम ऐसे बना के दे दिए। यूथी बनाए कितना ये बिल है, पक्का बिल है, बना के नहीं लाया है, ये पक्का बिल है, बिल पक्का देखिए। बिल। ये बिल सही हाँ, सही है, है। ये बिल सही है। वो नहीं बोल रहा मैं, बोल रहा हूँ वो जो थाली बना के लेके आए वो तो गलत है। कौन बोला है? प्लेट जो बना के ले आया क्या ना, बोले? ये वाला ये प्लेट किसको दिए है? मुझे लेके आ किसी को दिया? किसी को दिए? ट्रेन में ट्रेन में किसी को दिया ये आपने? खिला रहे? मांगता है, फिर मांगता है वो क्या बिल मांगेगा? मांगने के टाइम पे जो थोड़ा थाली चेंज हो जाएगा। जो अथराइज है वो देगा, क्या देगा? क्या बिल है? जो अथराइज वही देगा, क्या खिलाएगा? क्या अथराइज तुम्हारा? ये choice तुम्हारा मांगता है, अथराइज क्या है? वो कौन देते चॉइस हैं। मांगा choice है? है। ट्रेन पे कोई आप बोले बैठिए, आप नहीं बैठिए। नहीं। तो बैठ क्या? मैनेजर बुला रहे, एक मिनट। ठीक है मैनेजर को बुला लीजिए। आप खाना पकड़िए, बुला रहे। ये नहीं, रखो, नहीं, रखो, ये भी रखो। ये भी अब इसको खाना बेचन दो। नहीं ये छोड़ के जाओ। ये भी लो। अब इसको छोड़िए, ये भी लो। इसको आप छोड़िए। मैं भी नहीं लूंगा। छोड़ेगा, मैं नहीं भी छोड़ेंगे। लूंगा। ये रखना होगा, ये दोनों ही रुकेगा इधर। दोनों का पेमेंट करूंगा ना मैं। हाँ, करना दोनों पे। नहीं आप मैनेजर को बुला के लेकर वो भी दो, इसको भी प्लेट दो, ये भी हाँ, अभी जाओ, बुला के लेकर। रेट लिस्ट लेके। रेट लिस्ट लेके आना। रेट लिस्ट जो है ना उसको हाँ, ले सब आओ। मिल जाएगा। हाँ सब लेके आओ जाओ। এটা হচ্ছে 80 টাকার প্লেট, যেটা বিল চাওয়ার হয়েছিল। এই যে 80 টাকা বিল বানিয়ে নিয়ে এসছে, তারপরে এই খাবারটা বানিয়ে নিয়ে চলে এসছে। এটা হচ্ছে স্পেশাল থালি। তাহলে এটা কি পনির নাকি? পনির
এটা একটা সবজি মনে হয়, এটা ডাল না, এটা ডাল, এটা এটা সবজি, এটা একটা গোলাপ জামুন, এটা হচ্ছে চাল, এটা আর এটা এক্সট্রা চাল, এটা হচ্ছে স্পেশাল। এবার হচ্ছে এটা 150 টাকা। वो वाला लिस्ट कहाँ है, वो वाला मेनू? उसका मेनू नहीं है, तो हम भी बता रहे हैं मेनू नहीं है। ये जो प्लेट है ना, ये मतलब ये ये जो आप प्लेट लोग है authorization किसी को दिए नहीं दे, हैं? ऑथोराइज Authorization जो है ना प्लेट आप है ये है। ये प्लेट एक भी नहीं गया, 150 रुपये खाने में पकड़ा। अच्छा लगता है सबसे। अरे मैंने उसके आप तो IRCTC से है, वीडियो बना रहे हैं हाँ IRCTC से बनाएंगे है। ना, बनाएंगे 100% आपका बनाएंगे चार्ट आप है या मेनू है ये? जी मेनू है। हाँ, तो जो स्पेशल जो आप दे रहे हैं जो उसका डिमांड मांगता है उसको- कौन डिमांड मांग, उसको मांगे? बता- कोई डिमांड नहीं मांगता है, कोई कोई डिमांड भी नहीं एक आदमी मांगेगा। के जाकर बोलो कि आप लोग लड़का बताएगा। बनाया, लड़का उसको छोड़ दीजिए, साथ कोई में भी साथ नहीं में बोलेगा। ऑर्डर लिवाऊंगा, साथ में घूमूंगा मैं। अरे आज अच्छा हम हैं, अभी तो- कल कल कोई और नहीं पूछेगा तो आप वैसे ही चलेगा, ऐसा ही चलता है ऐसे ही चलता सर। ट्रेन है। में हम लोग भी घूमते हैं, हर जगह पे ऐसा ही चलता है। चलिए बा- देख लीजिए, अब आप लोग कुछ तो निकाल इसका निकालोगे। ना ना ना, ये होता नहीं। अभी आपको मेनू लिस्ट क्यों चाहिए? खाना वैसे में खाना खा लेते हैं। नहीं नहीं, खाना 2 प्लेट मंगाया था ना, तो एक तो खा लिए थे। खाना अच्छा नहीं लगा? नहीं वो उनको पता है, हमको मैं नहीं खाया था। सर, खाना कैसा लगा? वीडियो बना रहे हैं, बना लीजिए। और दिक्कत क्या? दही कहाँ पे है, दही नहीं है, हम तो नैपकिन कहाँ पे है? नैपकिन नहीं दिया तो सर मुझसे ऐसे कर सकते हैं। अरे ये कोई बात है? बताओ। दही एक बार सही से बताइए, ये जो खाना है ये 80 का प्लेट का है कि ये अलग से कुछ बना के रखा हुआ है कि आप लोग का, कि आप लोग खाते कि ये अलग? वाला खाना किसी को देते हैं, खाना खिलाते हैं? किसी को नहीं देते। ऑन डिमांड देते हैं, एकदम से जो और order- फिर on- इसका हम ऑर्डर लिवाते हैं, इसका और अरे उसको- ये आप लोग ऑथराइजेशन, ये यही तो, क्यों आएगा? ये जो 80 का प्लेट यही तो ऑथराइजेशन का वाला प्लेट है, यही on तो demand क्यों आएगा? यही तो आपका ऑन डिमांड तो जो 150 का हो ऑन अब डिमांड 150 वाला होना चाहिए ना। आप ये वाला बोल रहे हैं, आप भी बोल रहे हैं ऑन लड़का डिमांड। लड़का लोग अपने कमीशन के चक्कर में इसको कम लगाता है, उसको ज्यादा लगाता है। नहीं, ये जो है 80 का प्लेट मैंने उस टाइम पे लिया भी था। ये जो 80 का प्लेट है ये है, ये सब्जी है और ये दाल है, ये 80 के रुपए का ये प्लेट है। जी, साथ में चावल से पराठा वगैरह। बहुत बढ़िया। एक्चुअली बात यह है कि इसका मतलब जो क्वालिटी इतना लो होता है, तो जो आदमी लोग, जो बंदा है वो बोलेगा अपने को स्पेशल ही दे दो। लो नहीं सर, ये भी क्वालिटी। क्या बात है, ये 80 का है, वो 150 का है, लगभग डबल का है, तो इसलिए 2-3 सब्जी ज़्यादा हो। मटर पनीर उसमें ज़्यादा रहती है। क्वालिटी मैं बोल रहा हूँ, जिस सब्जी का क्वालिटी वो बहुत ही कम है। अभी आपने वो खाना खाया, अभी खा के देखिए, क्वालिटी में कहीं कोई समझौता नहीं, क्वालिटी के साथ कहीं कोई समझौता नहीं। नहीं, बात यह है कि ये जो 80 का जो ओरिजिनल जो होता है, 80 का जो है वो, ये तो सबसे पहले ये होना चाहिए था, वो क्यों नहीं हो रहा है ये भी क्योंकि नहीं आगे। चलिए ठीक है, सामने होगा ना। ये भी अरे क्या- सामने आप देख लीजिएगा, उसके बाद ये फिर आप बुलाएगा, फिर मैं आऊँगा आपके ये पास। पहले एक भी नहीं सर बात यह है कि आज शाम को हो जाएगा, हर शाम को तो, हर दिन को तो हम लोग नहीं जाएंगे ना, वो बोलिए। गलती ये होता तो माना जाता। आप ये गलती किया, आप लोग बताओ। अब इतना कितना प्लेट बनाया ये हर रोज तो वही बनेगा ना, 150 का ही। कितना पेंटिकर का आप नैपकिन प्लस दही कितना मारा बताओ इसको? हाँ, 100 का नहीं। दिन में 100 बस। चलिए चार्ट देख लीजिए, 100 आदमी खाना खाया था। चलिए चार्ट देख लीजिए, चार्ट किस लिए देख, क्या करेंगे? इसको नोट करते हो तो देख लीजिए। अरे नोट करके आप लोग ये चीज मेंटेन, ये चीज जो लिखा है इसको नहीं मेंटेन, वो तो लिखोगे ऑफिस क्या? वो तो मेंटेन करना पड़ेगा ना, वो तो ऑफिस कुछ नहीं मेंटेन होता है। आप लोग जो मेंटेन है ऑथराइजेशन दे रखा इंडियन ये सरकार, उसको नहीं कर रहा हो। देख लीजिए, गलती हो गया, अब क्या करेंगे? गलती क्या है? अब गलती हो गया, गलती का क्या हो गया? तो ये तो जानबूझ के किया हुआ चीज। हमेशा ब्रीफिंग लेता हूँ कि भाई स्टैंडर्ड खाना ऑर्डर लेने के लिए जाओ तो अच्छा standard सर, meal के ये तो बारे पैंट बात आपको बुलाया, तो इनको कौन बुलाया था? साथ में ही है ऑन बोर्ड। अच्छा अच्छा, आपको बस कुछ ऐसे नंबर गया मेरा, हाँ, आपने कॉल, 63 हाँ कॉल नहीं किया था तो आपने? कॉल आप जब भी मैं ऑन बोर्ड चल ही रहा हूँ तो डायरेक्ट आपसे मिल लूंगा, तो उससे ज़्यादा वैल्यूएशन है अच्छा ना। इसीलिए आए। देख लीजिए, गलती हो गया। नहीं गलती कुछ नहीं है, इसको गलती नहीं बोलते। गलती नहीं बोलते, इसको गलती नहीं। होता है, अलग चीज। ये आपको भी क्या बोले, ये तो ये सब तो आपका भी तो, ये सब तो आप लोग को भी खुद से नहीं करते हैं ना, क्या बोल सकते माना हैं? जाता है। ठीक है, तो आगे से आप कुछ नहीं प्लेट देना। में- प्लेट में सही ये इसको किस लिए, इसे किस लिए दिया पता है? कि 80 रुपये का 150 रुपये कैसे समझाऊं, इसलिए दही नहीं दिया किसी को। और वो वाला मेनू को तो कोई मतलब ही है नहीं खाना का। कोई मतलब नहीं है। और ये जो 80 का जो प्लेट है, ये इसी प्लेट में देते कि वो जो 250 का जो ऐसे?
स्पाइसी वाला इसमें देखिए वो जो अरे तुम्हारे गूगल चाटा की जाना छिलो कैसेरोल इसको कैसेरोल वाला प्लेट बोलते हैं क्या उसको, और उसको क्या बोलते हैं? उसको भी कैसरोल ही बोलते हैं, लेकिन 5% का आता है, 3% का। वही है, इधर में तो कुछ लिखा हुआ नहीं 5% 3%, ये तो कैसेरोल वाला प्लेट है। দেখো তুমি কি বলবো, দেখো ব্যাপার হচ্ছে এটা যতই করো না কেন এটা করেই যাবে কন্টিনিউ, ये आप लोग करेंगे ही, कोई नहीं कर सकते। नहीं बात तो ये है ना, हाथ जोड़ने वाला बात नहीं, मतलब खाने में ठीक है अपना, आप जो मेन चीज है इसको देना चाहिए आपको यही खाना। मेन है, इसको प्रायोरिटी आप देना बोल चाहिए, रहे उसके हैं, बाद बोलते स्पेशल। अरे वो अलग बात है, अच्छा लगता है, आप मेरे को जिम में अच्छा लगेगा ना, नहीं हम क्यों मानेंगे जो 150 रुपए का है। मैं मांगूंगा ना, नहीं, कि नहीं। खाना अच्छा दो, मैं 200 गवर्नमेंट रुपए जब कुछ 300 रुपए प्राइस जब उसको मतलब फिक्स करते, अब इसी के ऊपर नहीं। आप लोग बैठे हो स्टैंड में, जो इसी के ऊपर खाना उसको पैसेंजर बनेंगे। भगवान होता है सर हमारे लिए। भगवान देखो, अपना दिल ठीक नहीं है तो भगवान को मान के कोई फायदा नहीं है, बोलने को मतलब आप इधर ही नहीं बात ये नहीं, बात ये है कि ऑथराइजेशन जो खाना होता है ये होता है, हम कैसे मानेंगे उसका 150 क्या 200 है मैंने कि क्या 100 पता वो जो खाना खा रहा है मैं 150 कैसे मान सकता, मैं तो 80 रुपए का वो बोल कर मैं उसको ले रहे हैं। अब सब जैसे मैंने पैसे सुबह तो का दे रहे हैं, ब्रेकफास्ट वही किया पे था, भैया को मैंने बिल मांगा तो उन्होंने सही से बिल आके दे दिया। दोपहर को बोला था चार्ज नहीं हो रहा, सारे बिल बाद में आके वही देंगे, जा देख के रहे हैं। चलेगा। मुझे पता चला सारे क्योंकि बिल वो वही जा रहा है, ये जो ब्रेकफास्ट का रेट है वो सही है एकदम, सारे प्लेट वही जा और रहा है। 4 बार जो तो क्या पानी का वो सही वही प्लेट है, 80 इसको का कैसे है। मानेंगे? ये सोचेंगे ना, नहीं पैसेंजर को सर, हमने गाड़ी में कल भी चलते हुए सभी जो भी बेटर है सभी को मैंने ब्रीफिंग लिया कि पहले रेल की जो स्टैंडर्ड मीनू है उसके मीनू के बारे में भी बताओ, फिर तुम्हारा जो स्पेशल वेज मील है स्पेशल, जैसे इस भैया ने गेट उसके बारे में गेट के पैसेंजर को बाहर जो खड़ा था, होगी वो तो मेरा खाना आ रहा था प्रयागराज से, मैं बाहर उधर ही खड़ा हुआ था, तो मैंने उसको पूछा कि अपना ये ओटा को बंद कर दो, तो मैंने उसको पूछा कि ये इसका वेज मील कितना में है, उन्होंने बोला 150। तो मैं तभी मैं बात कर रहा था, देखो मैंने 300 में ऐसे खाना मांगा, ऐसे कंपेयर कर रहा था। वो किसी को अगर बोलेगा ही नहीं कि अपना मील है 80, देखिए हर कोई सर्च नहीं करके पूछेगा नहीं, हर कोई ऐसे ट्विटर में जाकर कंप्लेन भी नहीं करेगा, कौन करेगा? इधर पूरा ट्रेन में शायद मैंने ही किया और कोई नहीं किया है, तो कोई नहीं करता है, कोई नहीं करता है। ये ऐसे सालों में शायद 1 या 2 बार कोई कर देता है, तब आप लोग सोचते नहीं, कोई ऐसा बात नहीं, हम लोग ऑन ड्यूटी इसलिए चलते हैं, गाड़ी में अक्सर ही अभी चलने ही लगा है सर। अगर ऐसा ऐसे ये चीज नहीं होना था। अच्छा एक बात बताइए हमको, दही- नहीं एक बात बताइए, ये दही आप नहीं होता। ये लाइन ट्रेन में मत चलिए, इसके लिए ट्रेन में चलने की ज़रूरत नहीं है। ये जो खाना बन रहा था, आप थे उधर, इतना प्लेट वो बन रहा है, इतना प्लेट ये बन रहा है, कैसे? चेक क्यों नहीं हुआ बताओ आप? ये प्लेट तो वो बन रहा था, यहाँ पर तो किसी को ऑर्डर उतना उस हिसाब से तो नहीं लिया था ना, ऑर्डर कैसे लिए थे? सर वही खाना आता है, सो खाना का ऑर्डर खाना तो वो आप खुद से बनाते हैं कि नहीं? बनाते वही बोलते हैं बेचेंगे। देखिए मैं अगर कोई अगर मेरे होटल में आएगा, मैं अगर बोलूँगा सिर्फ यहाँ पर चिकन मिलता है, वेज नहीं मिलता है, कुछ मटन नहीं मिलता है, तो बंदा जो आएगा चिकन ही खाएगा। यहाँ पर आकर जब बोलते हैं खाना दोपहर का लंच वेज मील इतना, अंडा मील इतना, अगर वो बनाएंगे तब वही बोलेगा ना। अब तो यही बनाते ही नहीं है, अब तो वही बनाते हैं ज़्यादा से। अगर कोई पूछेगा कि सर हमको ये नहीं चाहिए, अगर हम लोग ऐसा कोई बहस कर, तब उनके लिए बना के थोड़ा बहुत रख देता है, लेकिन मेन क्वांटिटी मेन जो बनाते वो तो वही बनाते हैं जो स्पेशल होता है। लेकिन आप लोगों का जो बात है ये बनाना चाहिए, और वो भी बनाना चाहिए, ऐसा नहीं कोई अगर मांगता है तो उस टाइम पे देने के लिए आप लोग तो प्रायोरिटी बेसिस उसको बनाते हैं। तो वो गलती सिर्फ उसका नहीं है, क्योंकि आप लोग बोलते हैं कि हम बना रहे हैं तुम बेचो, इसीलिए बंदा बेच रहा है, उसको ज़्यादा कमीशन का लालच है कि भाई इसमें शायद उसको 5 रुपये, उसको शायद 10 रुपये, तो बोला इसमें 10 रुपये मिलेगा तुम बेचो, वो बंदा बेचेगा ही। आप मुझे दो, मैं भी बेचूंगा मेरे फ़ायदे के लिए, लेकिन आप बना रहे क्यों रहे वो मुझे बताओ। अगर आप नहीं बनाओगे तो बंदा नहीं बेचेगा। ऑप्शन अगर रखना है तो सब्जी का ऑप्शन अगर रखोगे तब बोलोगे कि जब इसके साथ स्पेशल सब्जी अगर कोई लेगा तो अलग से दो। स्पेशल में क्या होता है, सिर्फ सब्जी अलग होता है, एक मीठा होता है, तो स्पेशल में वो अलग से थोड़ा अगर देना है तो थोड़ा दे दो। पूरा प्लेट ही 150 का कर रहे हो, ये बताओ। जिसको लेना होगा वो अलग से सब्जी लेगा ना। ये बात तो आप जो बोल रहे हो, आप तो वो चलिए ठीक है, आपको फॉलो करेंगे। कुछ ही नहीं फॉलो होगा सर, कुछ ऐसे क्या बात कर, आप लोग कितने सालों से जॉब कर रहे हो बताओ? आप इतना दिन से फॉलो नहीं किया, आज से फॉलो कर लोगे? क्या बात कर रहे हो सर? हम ये काम के लिए है, लेकिन आप ये चेक ही नहीं किया प्लेट में क्या दे रहे हैं, नहीं दे रहे सर, हैं। चेक किया सर, ऐसा नहीं है सर, देखिए क्या दिया बताओ, चेक कर रहा तो हमने चेक हम किया इसी काम के लिए हूँ, मतलब पैसे मतलब
अपना कस्टमर से देखने के लिए। नहीं, मुझे एक बात ये जस्ट क्लियर कर दो, अगर स्टैंडर्ड मेनू ये होता है तो ये इसके बदले वो क्यों ज़्यादा बनता है और वो क्यों ज़्यादा सेल, वो नहीं, वो ही गया है। अब अच्छा ठीक है, आपके पास चार्ट है ना, ये कितना जन के पास गया और वो कितने जन के पास है बता दीजिए। इस बॉगी में स्पेशल वाला ही ज़्यादा डिमांड करता थोड़ा नहीं, कितना जन का आपके पास लिस्ट है ना, आप बता सकते हो? है। ये वाला हाँ, ये वाला 40 कितना, लोगों का, हाँ, 30 लोगों का। और वो स्लीपर साइड में तो पूरा ही जाता है। हाँ, थोड़ा एसी में खाना दिखने में स्टैंडर्ड लगे तो महंगा टिकट लेके चलता है, इसलिए थोड़ा सा तो स्लीपर क्लास में तो वही जाता है। क्या बात कर रहे हो, स्लीपर में भी वो ही जाता है। चल के पूरा आपको वही वाला मिलेगा। तो मतलब लूट सिर्फ इधर ही मतलब लूट इधर ही है, आदमी पास कैसे में सर थोड़ा वो तो देखिए, बोल कर दिया जा रहा है, कोई किसी को बोल नहीं रहा ये है। लड़का जो है ना वो गलती लड़के में करता है। किसी के बोला हाँ, वही ऊपर ऊपर बता, पूछो नहीं नहीं, ऊपर वही पूछो। लड़के में गलती है सर। पूछो कि नहीं, नहीं, आप जो बोले बिल्कुल। स्पेशल डिमांड बोल के बोला, पूछो किसी को नहीं, पीछे मुड़ के देखो। नहीं नहीं, सही पूछ लो, बोल- पूछ लो। आप गलत नहीं बोल रहे हैं। आगे वो भी पूछ लो, किसी को पूछो। जस्ट बोला कि खाना है भेज मिला, मैंने खुद ही बोला, और उसका उनका तो उनका अभी रिटर्न भी जो है उसका वो रिटर्न भी दिया नहीं बंद। तो देगा अभी तो तुम्हें पता नहीं है ना? नहीं, वो तो पता है, वो फिर इधर ना उधर से आ ही जाएगा रिटर्न के लिए, वो आया भी नहीं किसी को। नहीं, अभी गाड़ी में और दूसरा चीज बेच रहा होगा, अभी समोसा वगैरह बेच रहा नहीं, होगा। बात वो नहीं, मैं ऐसे बोल रहा हूँ कि वो तो भागेगा कहाँ, ये यहाँ ना वहाँ से तो फिर ले ही लेंगे। चलिए हमारी गलती है, अब जो आप सजा दे दो। साजा क्या देंगे आपको? आपको साजा के क्या मतलब, जो साजा गलती मैं अपनी accept तो आप रिटर्न दे दीजिए, आपका गलती है, आप रिटर्न दे दीजिए, ये मेरा गलती है, आइंदा से नहीं होगा तो मैं वो आप रिटर्न दे दीजिए, आप दोनों का जो है दे दीजिए। उनका क्या, हम अपना दे देंगे ना। वो तो आए, वो कंप्लेंट रिटर्न के लिए, कंप्लेंट के लिए आए, तो मैं उनका भी चाहिए। हाँ, तो वही तो उनका भी हमें डंडा देंगे, है, ये तो हमें डंडा देंगे। तो देंगे तो मैं क्या करूँ? क्या देखो कोई ये बात नहीं, हम लिख के दे देंगे आपको। हाँ, दे दीजिए। अब उनका भी तो लेंगे ना, क्योंकि वो भी इधर थे, तो उनके होते हुए ऐसा कैसे हो गया? क्योंकि नहीं ये सर, मैं तो सर पूरी गाड़ी में रहता हूँ ना, मैं कभी इधर में कभी ये आपका स्लीपर में। ड्यूटी है कि आपका खाना कैसा बन रहा है, वो तो आपको देखना भी चाहिए किसी होता को है। नहीं अगर मैं नहीं आप आपके सर- पास रहता या फोन से पे, तो हमारी तो सर- नहीं होती है। नहीं नहीं, वो तो आएंगे ही आप आप, बताओ। वो तो आएंगे ही आप। नहीं पैर पूरा- दूंगे। नहीं नहीं, वो तो आएंगे ही आपने सर। पूछा ना सर कि हम लोग आप यहाँ पूरा से- ड्यूटी, आप पूरा ट्रेन में ड्यूटी कर रहा है, देखा क्या देख चेक किया था आप? किसी को दही चेक किया, दही मिला दिया नहीं, मेरा गलती है, पूछा किसी को दही दिया नहीं मैं लिख के दे देता हूँ। दोनों ही लिख के दीजिए, क्योंकि गलती दोनों का ही है, किसी आपका को खुद दिया का तो नहीं, नहीं है। किसी को बताया किसी को? नेक्स्ट टाइम सर, नेक्स्ट टाइम के नहीं, आप अभी के लिए दे दीजिए, तो इसलिए ना नेक्स्ट टाइम से नहीं होगा, वही लिख के दे दीजिए, है ना? वही लिख के तो दीजिए। सर तो ये करेंगे ना सर, हम तो अपनी ये भी तो आपका भी गलती है ना, हम तो अपने- आपका जो पेंट्री जो है, जो वो स्टैंडर्ड जो रूल है वो फॉलो नहीं कर रहा है, आपके होते हुए, तो ये तो आपका भी गलती है कि आपने देखा नहीं है, ये तो आपका भी गलती है सर। ट्रेन में क्या देखा? ये तो गलत आप बात है। ट्रेन पहले आप जहाँ से दे रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, वहीं से चेक नहीं किया, पहले बाहर जाके क्या चेक करोगे आप? जहाँ बन रहा है वो क्या बना আচ্ছা रहा এবার है, লাইটটা জ্বালিয়ে দাও তো একটু, উপরে সুইচ এখান থেকে সুইচটা দিয়ে দাও তো, এই যে এখান দিয়ে এই পাশে দাও তো। वहाँ नहीं আছে। আচ্ছা আচ্ছা, এই পাশে হচ্ছে না, এই পাশে লাইট এখানটা দিয়ে দাও। হ্যাঁ ঠিক আছে, বলো বলো। आपको जो सामान बनाना चाहिए, जो क्या देना चाहिए, पहले तो वहाँ चेक करना चाहिए जहाँ हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूँ, जहाँ नहीं, इनको ऊपर मैं एक्शन लूंगा, इनके ऊपर पेनाल्टी होगी सर। कंप्लेन किया वो वापस ले लिए, मैं लिख के दे देता हूँ। कंप्लेंट मैं लिया किया हूँ, वो आर्मी में है, वो ट्विटर फेसबुक यूज़ नहीं कर सकते, कोई बात तो इसलिए नहीं। मैंने कर नहीं, दिया ये भी है ऐसा। हाँ, नहीं नहीं, वो यूज़ नहीं कर पाएंगे, इसलिए मैंने किया है, अच्छा। उनका कुछ रेस्ट्रिक्शन है, इसलिए मैं किया। नहीं, आप रिटर्न में दीजिए, फिर उसके बाद नहीं, करेंगे। इनके ऊपर मैं लूंगा सर, मैं इनको मेमो सर, दूंगा, इनको इनकी गाड़ी में आप- इनका भी जैसे लीजिए। कि इनकी गाड़ी में मैं एक्शन लूंगा सर, मैं आपकी गाड़ी में मैं इनके ऊपर, चाहे मैं कहीं भी हूँ, उसका दिक्कत नहीं है। मैं है ना, तो इनकी आप- गाड़ी में इतने रुपया से लेके इतने रुपया तक के खाना बिक रही है, मैं इनके ऊपर तुरंत मेमो दूंगा, आपको ला करके दिखाऊंगा साइन किया हुआ। अगर नहीं, आप तो अभी चलेंगे ना, हाँ वो तो अभी है, मैं आपको ला करके दिखाऊंगा सर। ठीक है, दिखाइए और उनसे लेटर लीजिए, फिर मैं रिटर्न कर दूँ, दिक्कत क्या है? और सर मैं इतना आपको देखिए, ये चीज़ ये जो बात- चार्ट है ये तो वो आप आपको किसी भी तरह के संबंधी कोई भी परेशानी है, आप मुझे बताइए। मैं तो आज चल रहा हूँ, इसलिए नहीं आना था। कभी भी आप कोई भी पेंट्री कार में, अगर जिसमें क्या गाड़ी चीज़ में पे लिख के पेंट्री कार हो, किस में लिख के दे, मतलब कि आपके पास कुछ कागज, आपका कुछ स्टैम्प, कुछ आपका जो ये होता है, लिख कर देता है, हाथ में लिख के आपके पास कुछ ये होता है ना, आपका जो क्या जो बिल आया था वैसा कुछ, ऐसा कुछ नहीं होता है क्या उसमें? नहीं नहीं, जैसे आपका जो ऊपर में जो होटल का नाम जो भी, ऐसा कुछ ऐसे रिसीव वगैरह बड़ा वाला कुछ होता है? IRCTC आपके उसमें एसोसिएट्स होता है। हैं, इसका लिखा हुआ है आपके एसोसिएट्स
हाँ तो बस वही है कि वहाँ से लिख के दे दीजिए कि ये मेरे से गलती हुआ है, मेरा गलती ने क्या क्या खाने में मेनू है और ये क्या क्या चीज दिया है? नहीं, हम लोग क्या- ये क्या जो नॉर्मल जो स्टैंडर्ड रेट का Normal चार्ट के standard हिसाब से नहीं बेच के ज़्यादा हम लोग ये बेचते हैं। ज़्यादा आइंदा से हम लोग बेचते ये हैं। नहीं करेंगे। मैं ये करके लिख के दीजिए, आपको तो पता है आपने क्या गलती किया, ये मैं क्यों बोलूँगा। सर गलती आपका भी है सर, ये मत बोलिए कि मेरा नहीं है। नहीं नहीं, गलती मेरी भी है सर, जैसे कि मैं इनको टाइट नहीं करूंगा, फुल टाइट तो नहीं इतना करूंगा। सर, ये तो सर अरे बात वो- ये है कि अपने सामने आप लोग ये कर रहे हैं, बाहर में जाके ये मैनेज ही हो जाता है सर। नहीं मैनेज क्यों सर, हुआ? होता है- मेरे रिश्तेदार थोड़ी ना, मैं अपनी ड्यूटी करने के लिए तो आया हूं, ये इतना- अपनी ड्यूटी, ये अपना बिजनेस कर रहे हैं, मैं तो अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ सर। इनसे तो मेरे कोई लेना देना नहीं है। मैं तो कस्टमर वो फील्ड का जो आदमी हूं ना देने के सर। लिए आया वो मेरे से क्या उंगली चीज़ उठा, को लिख के दूंगा? उंगली अरे सर उठा के आपका बात जो, कर रहा है, ऐसे उंगली अरे उठा कोई के। भी आपका जो ये दिया था वो तो छोटा, उसका कुछ बड़ा बड़ा कुछ कागज कुछ आप मारो खींच हाँ? के। बिल्कुल। वो उंगली उठा बात पेमेंट कर कुछ रहे हैं। कागज है आपका जो स्टैम्प ऊपर में स्टैम्प वो कुछ है तो उसमें लिख के दे दीजिए, जो आपका वो ऑथोराइजेशन हो जाए कि हाँ ये यही दिया है। नहीं तो कोई भी बोल सकता है कि मैंने तो लिखा, मतलब वही है, राइटिंग तो कोई अलग भी हो सकता है। मैं बोला जैसे ये जो है आपका, शायद ये जो होटल ऐसा जो नाम है ऐसे दिया हुआ है, कुछ कागज है बड़ा, तो उसमें लिख के दे दीजिए, बस यही है। और सर आप जो आप इससे पहले सुबह क्या मतलब ये गाड़ी में आप डाउन शायद करते होंगे, इसी गाड़ी में आपका ड्यूटी रहता होगा कि हम सभी गाड़ी में चलते रहते हैं। सभी घर में चलते रहते जी, हैं, तो हर जगह पे ऐसे स्टैंडर्ड की हिसाब से अलग से कुछ बनते के नहीं तो आप नहीं देखते हैं कोई। स्टैंडर्ड मेनू मैं हम लोग सभी गाड़ी में जाते हैं, लड़कों पहले जितने भी वेटर होते हैं उनको मैं इकट्ठा करता हूँ, ब्रीफिंग लेता हूँ कि सर देखो पहले रेल की जो मेनू है। खा लीजिए फिर खाना खाना। नहीं वो तो एक तो खा चुके हैं, कितना खाएंगे एक साथ, ये तो बाद में आप खाएंगे। ये रखा था दिखाने के लिए, आप लोग कब आओगे तो क्योंकि वो खाना भी नहीं खा रहे थे, बोले कि आएंगे फिर खाना खाएंगे, तो मैंने उसको फोर्स किया कि आप खा लीजिए, कब तक आएंगे पता नहीं। तो उसके बाद आप लोग चलो 2:30 बजे में खाना खाया हूँ, आएगा तब देखा कि प्रयागराज में लिया था खाना, खाए आपका क्या हुआ उसके 2:30 बजे कानपुर फतेहपुर में उस टाइम पे खाए, वहाँ पर जाके खाए। नहीं सर प्लीज एक बार मौका दे दीजिए इनको। मौका का क्या बात है, वो तो बोल रहे हैं ना वो तो लेटर देंगे ना, उसके बाद तो दे, बस वही है, मौका का कुछ होता नहीं है सर। तो उसमें सर वो थोड़ा ये कर दीजिए सर। वो अभी तो मैं आपके साथ गाड़ी में ही रहूँगा सर। नहीं ये सब नहीं होता, पहले दीजिए फिर करेंगे, बात कुछ नहीं। गलती है, गलती होता है। ये गलती नहीं है सर, ये जानबूझ के होती है। अगर गलती होता है तो स्लीपर में ये जाता, इधर में ये जाता, ऐसा क्या होता है? ऐसा कुछ नहीं होता है, बनाता है हर जगह पे ही होता है। स्लीपर में देखिए सर, हम लोग ट्रैवल स्लीपर में भी करते हैं, उसमें भी ऐसा खाना नहीं मिलता है, उसमें भी वैसे उतना हाई नहीं, लेकिन वैसे में पैकेजिंग में आ जाते हैं ना, ऐसे पैकेजिंग में नहीं आता है कभी भी, पता नहीं ऐसे पैकेजिंग में कैसे आ गया। हाँ इधर उधर थोड़ा सब्जी कम ज़्यादा होता है, लेकिन ऐसे पैकेजिंग में तो आता ही नहीं है कभी भी सर। स्लीपर में भी हम लोग गए हैं, स्लीपर में भी बहुत बार ट्रैवल करते हैं, लेकिन ऐसे पैकेजिंग में तो होता ही नहीं है कभी भी, देखे नहीं हम, पहली बार देखे। ठीक है आप दे दीजिए, चलिए ओके।